बिहार में सीटों के बंटवारे पर बैठकों का दौर जारी। धर्मेंद्र प्रधान और विनोद तावड़े की चिराग पासवान के साथ हुई चर्चा। थोड़ी देर में तेजस्वी यादव के आवास पर महागठबंधन की बैठक। प्रधानमंत्री मोदी ने रूस के राष्ट्रपति पुतिन को फोन पर दी जन्मदिन की बधाई। कहा, आपके स्वागत के लिए भारत तैयार। जहरीले कफ सिरप से मरने वालों का आंकड़ा हुआ 23, मध्य प्रदेश में 20 और राजस्थान में गई 3 बच्चों की जान। केंद्र सरकार के आदेश के बाद एक्शन में प्रशासन। एबीपी न्यूज आपको रखे आगे।